हेलो गाइस, वेलकम टू माय वीडियो। आज हमारे बर्थडे का है डे 20, क्योंकि लास्ट टाइम डे 90 की वीडियो नहीं बनाई क्योंकि उस टाइम बनाने के लिए कुछ था ही नहीं, इसलिए आज बना रहा हूँ डे 20 की। और आज हमने दोनों तरफ से पल्ली ओपन कर दी है और नीचे से ऊपर कर दी है पल्ली, ताकि वेंटिलेशन अच्छा रहे और गैस पास होती रहे। और ये लगभग हम 4-5 दिन और करेंगे, उसके बाद बंद कर देंगे ताकि बच्चों को एकदम प्रॉपर हवा मिले। राइट में बच्चे